자자 오더자 나비 자자 비자 वहां से आए घूम के घूमते हुए आए ये पीछे से पीछे पीछे से पीछे से पीछे से पीछे से पीछे से थोड़ा डिस्टेंस रखना थोड़ा बता दूंगा देख के चलना भाई घरों का फेर बता दिया चलो चलो फर्स्ट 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 चलो फर्स्ट चलो Thank you.
Where the mind is without fear and the head is held high, where Ved Prakash, Chairman of University Grants Commission, our Honorable Vice Chancellor Mr. Najib Jung, out of his busy schedule to be a part of our program today. Professor Ved Prakash, currently serving as Chairman UGC, has held prestigious positions in a number of premier organizations dealing with higher education and school education. He has also been appointed as the Vice Chancellor Newbar New Delhi. Professor Ved Prakash has been a recipient of the US Fulbright Postdoctoral Fellowship and has also served as a visiting faculty at the Humanities Research Group, University of Windsor, Canada, and School Education. If we were to teach real peace in this world, and if we are to carry on a real war against war, we shall have to begin with children. So let not the wings be clipped that yearn to soar up. Let us not stop dreaming. With these thought-provoking words, I welcome you all heartily on the occasion of the Republic Day celebration. In India, Republic Day honors the date on which the Constitution of India came into force, replacing the Government of India Act 1935 as the governing document of India on 26 January 1950. The date was chosen to honor the Declaration of the Independence of 1913. Let us commence a journey of peace, harmony, and progress in our country. We must dedicate ourselves to the peaceful but sure realization of the dream that had inspired the father of our nation and the other captains and soldiers of our freedom struggle. The dream of establishing a classless, cooperative, free and happy society in India. We must remember that this is more a dream. I am. Kya log the jo rahe wafa se guzar gaye, ji chahta hai nakshe kadam chumte chale. Jamia Millia Islamia has played a significant role in the freedom struggle of India. Secularist to the core, our institute has had a broad vision and has never allowed its sense of nationalism fall into narrow grooves. It has set them in contact with the East and the West, the ancient and the modern, the Muslims and the non-Muslim could find a happy meeting ground. Jamia Millia Islamia was founded in Aligarh in 1920 during the Khilafat and non-cooperation movement in response to Gandhiji's call to boycott all government-supported institutions. Among those who enthusiastically responded this call were Sheikhul Hind Maulana Mahmood Hassan, Hakim Ajmal Khan, Dr. Mukhtar Ahmad Ansari, these eminent personalities who worked tirelessly for the national integration had the aim of providing effective leadership in a world of change. The Jamia moved from Aligarh to Delhi in 1925. Since then, it has been continuously growing, always refurbishing its methods and branching out from time to time to meet its new needs. True to the ideals of its founder, the Jamia, over the years has tried to develop individual initiatives and spontaneity among its students and has attempted to integrate the physical and mental development. When we take a look back at our constitution, we realize that it is flexible and is strong enough to hold the country together, both in peacetime and in wartime. Indeed, if we may say so, if things go wrong under the new constitution, the reason will not be that we had a bad constitution. What we will have to say is that man is wild. Keeping in mind the present scenario of our society, it is imperative that people who have a vision for the future of our country as a blooming, rich garden of flowers must with conviction spread the message of respecting the individuality of man. To Zaki Hussain, one of the founders of our institute and education, the child who has to grow into the citizen through his intelligence and willing participation in education. With these profound words, may I now request our Honorable Vice Chancellor, Mr. Najib Jung, Chairman of UGC. I would also request our Honorable Pro Vice Chancellor, Professor S.M. Rashid, to present a portrait of Professor Ved Prakash to him.
from Jamia Nursery School with a lively song before you. Jamia se acha
patriotic song has set the tone for the day. I now request our Honorable Chief Guest, Professor Vice Ved Prakash, to share a few thoughts with us and enlighten us. मेरे बड़े भाई परम आदरणीय प्रोफेसर नजीब जंग जी, प्रोफेसर हबीब प्रिंसिपल ऑफ दिस स्कूल, प्रोफेसर राशिद, प्रोफेसर साजिद, सभी मेंबरान फैकल्टी की तरफ से, स्कूल के अध्यापक, अतिथि गण, अभिभावक वर्ग और मेरे प्यारे बच्चों, मुझे आज आप सभी लोगों के बीच उपस्थित होकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये विश्वविद्यालय, ये स्कूल मेरे लिए बहुत सम्मानित स्थान रखता है। मुझे विशेष लगाव है जामिया मिलिया इस्लामिया के साथ में, पहले से ही लगाव मुझे रहा है। और मैं आपको बताऊं कि मेरे बड़े भाई के आशीर्वाद की वजह से रेगुलर चेयरमैन बनने के बाद मेरा ये पहला फंक्शन है कि मैं आप लोगों के बीच आज उपस्थित हुआ हूं। बच्चों से मैं ये कहना चाहूंगा कि आज हमारा 64वां गणतंत्र दिवस है। हमें आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 में, और आज़ादी मिलने के बाद इस राष्ट्र को किस तरीके से बेहतर तरीके से चला सकें उसके लिए हमें संविधान की आवश्यकता थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया जिसको ड्राफ्ट कमेटी कहा जाता है, उसने ड्राफ्ट दिया और 1950 26 जनवरी और 1950 में हमने अपने संविधान को अडॉप्ट किया। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी पहले भारतवर्ष के राष्ट्रपति बने। ये दिन हम इसलिए मनाते हैं कि हम अपने राष्ट्र के प्रति अपने आप को समर्पित करें। संविधान ने हमें बहुत सारे अधिकार दिए हैं, उसमें समानता का अधिकार है, उसमें और बहुत सारे अधिकार हैं, मैं लंबा भाषण नहीं देना चाहूँगा, लेकिन उन अधिकारों को के साथ साथ कुछ कर्तव्य भी बनते हैं। राष्ट्र के प्रति हमारी क्या निष्ठा होनी चाहिए, राष्ट्र के प्रति हमारा क्या दायित्व बनता है। आज के दिन हम सब लोगों को सर्वप्रथम तो उनको याद करना चाहिए जिन महापुरुषों ने बलिदान देकर हमें आज़ादी दिलवाई। आज़ादी का मतलब बहुत जिम्मेदारियों का मतलब होता है। आज़ादी का मतलब है फ्रीडम ऑफ माइंड, फ्रीडम ऑफ हार्ट। और ऐसा देश वो हमें देकर चले गए कि इस तरीके का मुल्क पूरे विश्व में कहीं नहीं मिलता, जहां अनेक धर्मों के व्यक्ति साथ साथ रहते हैं, अनेक धर्मों के व्यक्ति साथ साथ मिलकर काम करते हैं। स्कूल और विश्वविद्यालय और महाविद्यालय ऐसी संस्थाएं हैं जहां हमें राष्ट्र के भविष्य का निर्माण करने के लिए बच्चे हम तैयार करते हैं। और हमारा ये कर्तव्य बनता है कि हम उन बच्चों को ये सिखाएं कि किस तरीके से हम अच्छे नागरिक बन सकते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगा कि स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज ही ऐसे जगह हैं जहाँ हम पुस्तकों से तो ज्ञान अर्जित करते ही हैं, लेकिन पुस्तकों से अधिक ज्ञान अर्जित करने का हमें मौका मिलता है व्हेन वी इंटरैक्ट विद ईच अदर। जब हम अलग अलग परिवेश से आने वाले भाइयों और बहनों के बीच में रहते हैं, उनसे जो सीखने को मिलता है वो ज्ञान पुस्तकों के ज्ञान से कहीं गुना ज़्यादा होता है। और
जिन लोगों ने मेरा तो ये मानना है कि अगर आप हर आदमी अमर होना चाहता है, लेकिन अमर वही व्यक्ति हो सकता है जो सिर्फ अपनी चिंता न करके समाज की चिंता करे, समाज के लिए जिस तरीके से एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे महापुरुषों ने एस्टेब्लिश की हैं और उनको हम हर रोज़ याद करते हैं कि उन्हीं की बदौलत हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। तो ये कहा जाता है कि अगर अमर होना है तो वी मस्ट गेट एसोसिएटेड विद एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस एंड वी मस्ट कंट्रीब्यूट फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, क्योंकि शिक्षा ही एकमात्र सशक्तिकरण का साधन है। अगर हमारे पेरेंट्स हमारे लिए करोड़ों की अरबों की संपत्ति छोड़कर चले जाएं, उससे सशक्तिकरण नहीं होता। सशक्तिकरण होता है शिक्षा के माध्यम से। इसका हमें बहुत अधिक से अधिक मात्रा में प्रचार और प्रसार करना चाहिए। और सशक्तिकरण होता है जब हम एक दूसरे को ठीक तरीके से समझें, अपने कर्तव्य को समझें, अपने कर्तव्य का निर्वहन ठीक तरीके से करें, वो सशक्तिकरण होता है। मैं आप सभी लोगों से ये गुजारिश करूंगा, विशेष रूप से जो अध्यापक वर्ग है, कि यहाँ जो बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं उनको पुस्तकी ज्ञान तो देना ज़रूरी है, लेकिन उसके अलावा उनको ये भी बताएं कि जीवन में अगर आगे बढ़ना है तो देर आर नो शॉर्टकट्स इन लाइफ। मेहनत अत्यंत आवश्यक है। बच्चों को ये भी बताना चाहिए कि अगर उनको बहुत लंबी दूरी तय करनी है तो ईमानदारी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एट्रीब्यूट है जिसको हमें कॉन्शियसली कल्टिवेट करना चाहिए अपने बच्चों के बीच में। हमें अपने बच्चों को ये भी बताना चाहिए कि उनको किस तरीके से हाउ दे शुड ट्रीट एवरी इंडिविजुअल विद डिग्निटी। हमें बच्चों को ये भी बताना चाहिए कि अलग अलग फेथ के लोगों का सम्मान किस तरीके से करना चाहिए। और हमें उन बच्चों को ये भी सिखाना चाहिए, जितने धर्म हमारे देश के अंदर हैं, हर धर्म के अंदर अनेकों अच्छाइयाँ छुपी हुई हैं, उन अच्छाइयों को उजागर करके उनको बताना चाहिए, जिससे उनमें आपस में सौहार्दपूर्ण एक वातावरण पैदा हो सके। और इस विश्वविद्यालय में और किसी भी विश्वविद्यालय में हर परिवेश से बच्चे आते हैं। कुछ बच्चे बहुत अच्छे परिवारों से, एफ्लुएंट फैमिलीज से आते हैं, परिवार तो सभी अच्छे होते हैं, कुछ गरीब घरों से बच्चे आते हैं, किसी के पास भाषा की बहुत ज़बरदस्त ताकत होती है, किसी के पास भाषा का बहुत अभाव होता है। मैं आप लोगों से ये गुजारिश करूँगा, विशेष रूप से अध्यापक वर्ग से, कि वी मस्ट गिव देम नेसेसरी लैंग्वेज स्किल्स, जिससे वो अपने आप को असहाय ना समझें, जिससे अपने आप को व्यक्त करने में उनको कभी दिक्कत नहीं हो। ये अत्यंत आवश्यक है। और इन बच्चों को, इनके अंदर एक जो कॉन्फिडेंस है, वो कॉन्फिडेंस बिल्ड करने की आवश्यकता है। और मैं अपना लंबा भाषण दे करके, क्योंकि मेरे दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें कहना चाहता हूँ, तो आई एम गोइंग स्ट्रेट। लेट मी से कि मैं इबादत के बारे में एक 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 आपसे शेयर अर्ज करना चाहूँगा कि इबादत क्या होता है। और वो बहुत लंबा है, लेकिन मैं उसको बहुत छोटा सा उसका एक अंश जो है वो आपके सामने रखना चाहूँगा कि इबादत के लिए काफ़ी नहीं तस्बीह घुमा देना, इबादत के लिए काफ़ी नहीं तस्बीह घुमा देना, किसी मंदिर या मस्जिद में जाकर सर झुका देना, इबादत है किसी भूखे को दो रोटी खिला देना, इबादत है किसी नंगे को दो कपड़े दिला देना, इबादत है किसी बर्बाद को आबाद कर देना, इबादत है किसी निरक्षर को साक्षर कर देना। दिस इज व्हाट वी नीड टू टीच आवर चिल्ड्रन सो दैट दे कैन बिकम गुड सिटीजन्स। और मेरे बड़े भाई ने मुझे एक पुस्तक दी, उस पुस्तक का नाम है द एम्परर्स राइटिंग्स, ड्रक कॉलियर की किताब है वो। मैं
मैं कुछ एक्स्ट्रा सपोर्ट अपने भाई को प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा, जिससे उसकी बहुत सारी कॉपीज लाइब्रेरी के अंदर हों, और बच्चों के जहन में अगर वो बात अंग्रेजी में फिट नहीं बैठें, तो अध्यापकों से मैं गुजारिश करूंगा कि अध्यापक बच्चों को बताएं। और उसमें मैं एक ही चीज़ छोटी सी कोट करना चाहता हूं, उसमें लेटर्स हैं, अकबर ने लेटर लिखे हैं जहांगीर को, और इतने इतने अहम पत्र हैं वो, और उनसे इतना कुछ सीखने को मिलता है। उसका एक छोटा सा अंश मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, और उसमें ये कहा है अकबर ने जहांगीर को, और उसको मैं अपनी भाषा में, मैं कोट नहीं कर रहा हूं, अपनी भाषा में जैसे मैंने उसको इंटरनलाइज किया है, उस तरीके से मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अकबर ने लिखा है कि इस मुल्क में ज्ञान बहुत कम लोगों के पास है, और बहुत कम लोग उस ज्ञान को अर्जित करने का प्रयास करते हैं, और ज्ञान से ऊपर उठकर विजडम एक्वायर करने की जो क्षमता है वो और भी थोड़े लोगों के बीच में है, और बहुत थोड़े लोग नॉलेज से ग्रेजुएट करके अपने आप को विजडम के लेवल पर लेके जाते हैं, और उस विजडम पर जाकर अधिकांशतः लोग रुक जाते हैं। जो भी छोटा वर्ग है जो वहां तक पहुंचता है वो वहां खत्म हो जाता है। बहुत सारे लोगों को यही पता नहीं है कि नॉलेज और विजडम के बियॉन्ड भी कुछ चीज है। माई डियर सन, आई वॉन्ट टू टेल यू दैट देर इज ऑल्सो समथिंग लाइक ट्रूथ। और अकबर कहते हैं कि जहांगीर, ट्रूथ जो है, ट्रूथ एक हीरे की तरह से है जो देखने में एक लगता है लेकिन उसके मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होते हैं। और जहांगीर, मैं आपको ये भी आगाह करना चाहता हूं और ये कहना चाहता हूं कि यू मस्ट एमुलेट दोज हु आर इन सर्च ऑफ ट्रूथ विद ह्यूमिलिटी। आई वॉन्ट यू टू एमुलेट दोज, आई एम रिपीटिंग, आई वॉन्ट यू टू एमुलेट दोज हु आर इन सर्च ऑफ ट्रूथ विद ह्यूमिलिटी, बट बी वेरी ऑफ दोज हु क्लेम टू हैव फाउंड द ट्रूथ, बिकॉज ट्रूथ इज द अल्टीमेट पोजिशन ऑफ द अल्लाह ताला, and those who claim that they have found the truth, you should be very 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 of those people. us pustak ke andar itna gyan chhipa hua hai ke agar wo pustak aap padhe to aapke charitra nirman mein, aapki padon unnati ke liye aapko aur koi pustak padhne ki avashyakta nahi hai। इसका मतलब मैं ये नहीं है कि आप और चीजें नहीं पढ़ें, और भी चीजें पढ़ें आप। और अगर बच्चों के अभिभावक यहां पर हैं तो मैं अपनी पृष्ठभूमि को ध्यान में रखते हुए आपको ये कहना चाहूंगा कि कपड़ों के ऊपर कम खर्च कर लें, पब्लिक ट्रांसपोर्ट या पैदल चलकर स्कूल या विश्वविद्यालय में आए, बाकी चीजों पर खर्च ना करें, पुस्तकों के ऊपर खर्च करें। अगर रियल मायने में अपने बच्चों को आगे बढ़ाना है तो उनके लिए धन और दौलत और प्रॉपर्टी छोड़ के जाने की आवश्यकता नहीं है, उनको अच्छी शिक्षा देकर अच्छा नागरिक बनाने की आवश्यकता है, और उस पर जितना भी इन्वेस्टमेंट आप कर सकें उतना इन्वेस्टमेंट आप करें, तभी हम अच्छे राष्ट्र का निर्माण कर सकते हैं। और ये ऐसी चीजें आज के दिन जब हम अपने गणतंत्र दिवस मना रहे हैं हम लोगों को ये याद करनी चाहिए। और अगर एक चीज और मैं अध्यापक वर्ग से कहना चाहूँगा कि हमारी यूनिवर्सिटी, हमारा विश्वविद्यालय या प्रिंसिपल साहब, हमारा स्कूल जिसमें अधिकांशतः बच्चे एक विशेष वर्ग से आ रहे हैं, हमारी संस्था बाकी मेन स्ट्रीम संस्थाओं से बेहतर होनी चाहिए, और हम राष्ट्र को हमें एक मॉडल पेश करना चाहिए कि हम किस तरीके की शिक्षा अपने प्रांगण में देते हैं, किस तरीके से हर एक वर्ग के बच्चों की
रख रखाव हम अच्छी तरीके से करते हैं. आई थिंक अवर इंस्टीट्यूशंस मस्ट बी बेटर देन द मेन स्ट्रीम इंस्टीट्यूशंस. दिस इज वॉट शुड बी अवर गोल एंड वी शुड वर्क वेरी हार्ड टू रियलाइज दैट गोल. आज भारतवर्ष के 64वें गणतंत्र दिवस पर मैं आप सभी लोगों को बधाई देता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया यहाँ आने का. मैं अपने बड़े भाई नजीब जंग का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे बुलाया और ये मौका दिया आप लोगों से बात करने का. आई विश एवरी वन प्रेजेंट हेयर ऑल द वेरी बेस्ट एंड मे गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू एंड वी कॉन्ट्रीब्यूट वट एवर स्ट्रेंथ वी हैव विद ह्यूमिलिटी टू बिल्ड दिस नेशन एज ए ग्रेट नेशन, टू टेक इट फॉरवर्ड एंड to overcome the problems that we have been facing. We are still living in a highly stratified society which is neither good from the economic perspective nor from the political perspective. I think hum sab logon ko hum ek shaktishali desh tabhi ban sakte hain jab hum saath saath badhe aur saath saath aage chale. Inhi shabdon ke saath ek baar phir main aap sabhi logon ko aaj Ganatantra Divas par badhai dena chahta hu. Shukriya. Thank you. Thank you so much, sir. May I now request our Honorable Vice Chancellor, Mr. Najib Jung, to come and say a few words. My friend, colleague, Chairman of the UGC, Professor Ved Prakash, all my friends, colleagues of Jamia Millia Islamia, parents who have come here this morning, and all of you students. I was not expected to speak this morning at all. And if anybody has a copy of the program with him, he will notice that my name is not as a speaker today. But seeing so many students, I couldn't restrain myself from making a request that let me have this opportunity to talk to you and to parents whom I don't normally get to speak with. Bachcho, मेरी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि 5 सेकंड के लिए इस झंडे की तरफ आप देखें. किसी भी मुल्क को उसका झंडा कैसे मिलता है, और ये जब झंडा बना तो इसके रंग क्यों, ये रंग हैं, ये भगवा रंग, ये हरा रंग, ये सफ़ेद रंग. आप चाहें तो देखें कि इस झंडे में पूरे हिंदुस्तान की एक तस्वीर है. It encapsulates the philosophy, the deep theological content of Hinduism. It also contains the rich contribution of Islam. It indicates the message of peace which this nation is supposed to carry with it. तो कोई भी मुल्क को आज़ादी कैसे मिलती है? 1947 आपको इस उम्र में अंदाज नहीं हो सकता, क्योंकि 6-7 हज़ार साल हिंदुस्तान आज़ाद नहीं था. ये नहीं था कि 1000 AD में मुसलमान आ गए तो हिंदुस्तान पर राज कर लिया और हमारी आज़ादी चली गई, अंग्रेज़ आ गए तो आज़ादी चली गई. उससे पहले भी जब राजे और महाराजे रहते थे तो हिंदुस्तान आज़ाद नहीं था. किसी और पहली बार 1947 में आपको वो फ्रीडम मिली कि आप बोल सकते हैं, आप अपना मजहब की प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप जहाँ जाना चाहे जा सकते हैं, किसी क्लब में जा सकते हैं, किसी सिनेमा हॉल में जा सकते हैं. दिल्ली के जिमखाना क्लब में 1920 में लिखते थे कि कुत्ते और हिंदुस्तानी यहाँ अलाउड नहीं है. ये 1920 की बात है. सो यू मस्ट रिफ्लेक्ट. Just think a little bit on what it takes to be free. The meaning of the word to be free. Because there are 50% of humanity. Is waqt duniya mein kam se kam 50% hi log aise hain jo azad nahi hain. Soviet Russia 1991 mein actually azad hua jab vicharon ki unko freedom mili.
दुनिया का सबसे शक्तिशाली मुल्क चीन, क्या वहाँ के लोग आज़ाद हैं? आप ज़रा सोचिए। कोरिया के बारे में सोचिए, लैटिन अमेरिका की कई मुल्कों के बारे में सोचिए। सो प्लीज़ रिफ्लेक्ट एंड बी ग्रेटफुल। यू नो, यू रीड अबाउट जवाहरलाल नेहरू के हिंदुस्तान के 17 साल प्रधानमंत्री रहे। आप लोग बहुत चाहते थे, बच्चे चाचा नेहरू कहते थे। जब जवाहरलाल विलायत से आए और वो हिंदुस्तान में प्रैक्टिस कर सकते थे, वो ICS का इम्तहान ले सकते थे, लेकिन 6 महीने में विलायत से आने के बाद वो हिंदुस्तान के देहातों में पहुंच चुके थे और 8 साल अंग्रेज जेल में रहे। सो अ यंग मैन हु कम्स बैक फ्रॉम इंग्लैंड, हु कुड हैव बिल्ट अ फ्यूचर, चोज टू बी इन जेल। हिज वाइफ बिकेम सिक, कमला नेहरू डाइड ऑफ एन इलनेस, अ निग्लेक्टेड पर्सन। हिज फादर डाइड ऑफ ब्रोंकाइटिस एंड एस्थमा, अ वेरी सिक मैन, बट द सन वॉज अवे फाइटिंग फॉर द फ्रीडम ऑफ दिस कंट्री। एंड लाइक जवाहरलाल देयर वर मेनी अदर्स, देयर वर हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स ऑफ अदर्स हु हैव डाइड इन ब्रिटिश जेल्स। टू फॉर यू टू सी दिस डे, सो जस्ट रिफ्लेक्ट। नंबर टू, ये अभी आपने इकबाल का वो गाना सुना, सारे जहाँ से अच्छा, वहाँ ये भी है कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर करना। एंड आई रियली वंडर हाउ मेनी ऑफ यू थिंक ऑफ इट, क्योंकि ये जो आपकी नस्ल है, जो नया जनरेशन है, मेरा अपना ख्याल ये है कि सबसे पहले वो अपने फ़िरक़े के बारे में सोच रहे हैं, अपनी कास्ट के बारे में सोच रहे हैं, अपने रीजन के बारे में सोच रहे हैं। दिस स्कूल वुड हैव फेल्ड इन इट्स पर्पस If at the time you leave the school, you are not able to rise above your religion, you are not able to rise above your caste, and you are not able to rise above the region from which you belong. Because only then will you learn to think as an Indian. Please be very proud of whatever belief you have or non-belief if you have. It does not matter. But in the ultimate analysis, please remember what it is to be a citizen of free India. We will not be, all the people on this stage here will not be alive in 25, 30 years. Most of your teachers will not be alive in 15, 20 years or 30 years, whatever their ages are. The population of India will be 150 crores. And it was you people who will be here, who will be in charge of the water supplies, who will be in charge of the administration, who will be the engineers and the doctors. Are you mentally prepared to lead India? और बार बार स्कूल में भी आपको बताया जाएगा, आपके वालदैन भी बताए जाएंगे कि भाई पढ़ लीजिए, नौकरी मिल जाएगी। मैं आपसे इससे मुख्तलिफ बात करना चाहता हूँ। मेरे नज़रिए में नौकरी ज़रूरी नहीं है, मेरे नज़रिए में ये ज़रूरी नहीं है कि आप IAS करें या इंजीनियर बने या डॉक्टर बन जाएं या बहुत अच्छे अहदे पर पहुंच जाएं। मेरा विश्वास है कि अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपको अपने को दिमागी तौर पर आज़ाद करना पड़ेगा। यू हैव टू बी फ्री इन माइंड। इफ़ यू आर फ्री इन माइंड, एवरी थिंग विल फॉल इन टू प्लेस, बिकॉज वॉट इज़ योर राइट विल कम टू यू। आपका अधिकार कोई छीन नहीं सकता आपसे, और ये अल्लाह ने लिख दिया है आपकी किस्मत में कि ये आपको इतना मिलना है। लेकिन खुदा के वास्ते अपने दिमाग को आज़ाद कर लीजिए, अपने दिमाग की खिड़कियां खोल लीजिए, और जब आप खिड़की खोलेंगे तो ऐसे ख्यालात आएंगे, ऐसी रोशनी दिमाग के अंदर आएगी कि आपकी फीलिंग अलग हो जाएगी। हमारे यहाँ हिंदू फिलॉसफी में एक कॉन्सेप्ट है कुंडलिनी का, कि इंसान की कुंडलिनी जब जागृत होती है तो कायनात की नॉलेज उसके अंदर आ जाती है। तो कुंडलिनी तो एक मेटाफोरिकल चीज है, लेकिन जितने भी बड़े साइंटिस्ट हैं, स्पोर्ट्समैन हैं, रिलीजियस लीडर्स हैं, इनकी सबकी कुंडलिनी जागृत है। इसीलिए
उनमें क्षमता है कि वो साधारण आदमी से ज़्यादा सोच सकते हैं और साधारण आदमी से ज़्यादा वो उनकी एक फॉलोइंग हो सकती है। आप सबके लिए ज़रूरी है कि थोड़ा सा इस पे तवज्जो दें कि पढ़ाई के अलावा आपका दिल और दिमाग कैसे खुलेगा, आपका दिल और दिमाग आज़ाद कैसे होगा। सिर्फ मुल्क आज़ाद तो हो गया, लेकिन आपका दिल और दिमाग कहाँ तक आज़ाद हुआ है। वेद प्रकाश जी ने बहुत अच्छा हम लोगों को लेक्चर दिया, तकरीर दी। मैं तो सिर्फ यही कहना चाहता था कि झंडे की तरफ देख लीजिए। इस उम्र में भी अगर मैं नेशनल एंथम सुनता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि नेशनल एंथम में कोई एक ऐसी चीज़ है जो जो लोगों के दिल को टच करती है। मुझे नहीं मालूम कि आप लोगों को ये फीलिंग होती है कि नहीं होती। और सोचिएगा इसमें कि जन गण मन कभी अंदर गाइएगा और देखिएगा कि उसमें क्या फीलिंग है राष्ट्रभक्ति की। हम लोग जिस स्कूल में पढ़ते थे, सेंट कोलंबस स्कूल में, आज मैं सोचता हूँ उस स्कूल ने मुझे क्या दिया। तो पढ़ाई वढ़ाई तो सब स्कूलों में होती है, आपके यहाँ भी होती है, हमारे यहाँ भी होती थी। लेकिन जब हमने स्कूल को छोड़ा तो हम में जितने भी हम लोग उस जमाने में 40 या 50 बच्चे क्लास में होते थे, none of us were aware of a strong religious identity. We left the school as citizens of India, we left the school as old Columbans. I don't think that that is happening today, and that worries me. So think of what we have said. I wish you all the really very, very best, because you are the futures of this country. And I really believe that in 30 years later, 40 years later, if we are to surpass these great, so-called great nations, it depends on the sense of pride you will have. You go to America, you listen to the speeches of the President of America. They will always begin the speech and end the speech with God bless America. When the national anthem is sung in America, you will see copious quantities of tears being spilled, because that is the value of the anthem. It's a country of immigrants. It's a country that they won independence with great difficulty. They had come from Europe, they had come from Africa, from all over to form that great nation. We have not made those kind of sacrifices. So reflect how lucky you are. Reflect on how lucky you are to be in a good school with a terrific heritage, with a legacy, and then think that how can we improve this school? How can we, because once you start improving, then improvement also is a habit. If you do well in class, doing well in class becomes a habit. If you're a disciplined person, then discipline becomes a habit. If you read, for instance, I go often to your library. Sometimes I've been to your library here. I see it's a disused facility, and it makes me very, very, very sad. I remember as a child, my father used to maybe 3 or 4 times a week pick me from school at 1:30 and leave me at the British Council library till 5 o'clock. He never told me what to read. But if a child at, you know, between 10, 12, 13, 14 goes to a library for 3 hours, 4 hours, what does he do? He has to read. He will pick up books and start reading. So use whatever little facilities. You do not have to be wealthy to do well. You do not have to be rich. Richness comes from within. You will see what is your due will come in life. If it is your due to be wealthy, you will become wealthy one day. And if it is your due to be wealthy in heart and mind, then that will also come. मैं खत्म करने से पहले एक आपको किस्सा सुनाना चाहता हूँ हजरत निजामुद्दीन औलिया का, कि richness कहाँ से आती है। हजरत की popularity हिंदुस्तान में बहुत बढ़ रही थी, 6 सुल्तान उनके सामने से निकल गए थे, तो अलाउद्दीन खिलजी का ज़माना था। और आप सबको मालूम है कि अलाउद्दीन खिलजी एक बहुत बहुत बड़े सुल्तान थे, दखन तक उनके कॉन्क्वेस्ट हो रहे थे। और हजरत के यहाँ पर दरगाह, जहाँ पर अब दरगाह है वहाँ वो रहते थे, तो लोग बहुत आते थे, बड़ी बड़ी तादाद में आते थे, कव्वाली होती थी, शाम को महफिल होती थी, समा होता था।
तो लोगों ने आके सुल्तान के कान भरे और कहा कि साहब ऐसा है कि ये बड़े पॉपुलर हो रहे हैं और अगर इनके पॉलिटिकल एम्बिशंस हो गए, किसी दिन इनका अगर दिमाग घूम गया तो ये तो आपको भी ख़तरा हो जाएगा, तो आप ज़रा निज़ामुद्दीन को टेम करिए, इसको ज़रा दुरुस्त करिए, नहीं तो इसमें ख़तरा है। अलाउद्दीन खिलजी बहुत मैच्योर सुल्तान थे और उन्होंने सोचा कि ठीक है मैं देखता हूँ, और एक दिन उन्होंने वक्त लिया और कहा कि मैं हजरत से आके यहाँ पर हुजरे में मिलूँगा। तो वो आए, मगरिब का वक्त था, हजरत नमाज़ पढ़ रहे थे, लोगों ने कहा सुल्तान से कि आप इंतज़ार करिए, नमाज़ पढ़ लें फिर आपको बुलाएंगे, तो उनको बुलाया गया अंदर। तो सुल्तान ने कहा कि हजरत मैंने सुना है कि सबको मालूम है कि आप आपकी क्या स्पिरिचुअल पावर्स हैं, कितने आप पहुँचे हुए हैं, कितने आलिम हैं, लेकिन मुझे ये बताया गया है कि हो सकता है कि अगर आपके पॉलिटिकल एम्बिशंस हो गए तो मुझे ख़तरा हो जाएगा। तो हजरत ने कहा अच्छा, तो वो तुम्हारा मुल्क मुझे और क्या दे सकता है। इट कम्स फ्रॉम नॉलेज। आई होप सम ऑफ यू विल क्लियर योर एग्जाम दिस ईयर एंड जॉइन दिस बिग यूनिवर्सिटी। माई गुड विशेज आर विद यू, माई गुड विशेज आर विद योर पेरेंट्स हु हैव स्ट्रगल्ड सो हार्ड टू ब्रिंग यू टू दिस स्टेज। टू द पेरेंट्स आई विल से दैट मे गॉड बी विद दिस चिल्ड्रन, यू हैव सेक्रीफाइस्ड अ ग्रेट डील टू ब्रिंग देम टू दिस स्टेज। आई होप दैट योर होप्स विल बी फुलफिल्ड। I hope always that these children will be a pillar to this great country. Thank you very much. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, we now have a prayer song by the students of our school. Professor Ved Prakash, respected Vice Chancellor, Co-Vice Chancellor, Registrar, guests, ladies and gentlemen.
It is indeed a matter of great pride and honor for us that we have Professor Ved Prakash amid us. Sir, we owe you heartfelt thanks for sparing time and making this auspicious occasion so special. We look forward to receiving your able guidance and generous support. We are aware of your philosophy of life that finds its full echo in an Urdu couplet, Hayat leke chalo, kainat leke chalo, chalo to sare zamane ko saath leke chalo. I would also like to extend my sincere thanks to our Honorable Vice Chancellor, Mr. Najib Jung, who with his versatility and tireless endeavors has made attempts to take Jamia beyond the existing frontiers. His efforts continue to inspire and motivate us. I also wish to express my gratitude to the Pro Vice Chancellor and Registrar of Jamia Millia Islamia for their sincere efforts to help Jamia schools reach greater heights. I would also like to thank esteemed guests, NCC officials, cadets, Horticulture Department, Building Department, Administration, and all those who made this function a grand success. Last but not least, I would like to thank all head of schools, teachers and students for their enormous cooperation in organization of this event. I thank you all very much once again. Thank you. Thank you so much, sir. I have a request for all of you. Since the band that played the national anthem at the time of flag hoisting was almost inaudible, I request all of you to stand up for the national anthem once again. I would take this opportunity to share a few lines with you. Abhi graniye shab mein kami nahi aayi, najate dida o dil ki ghadi nahi aayi, chale chalo ke wo manzil abhi nahi aayi. Thank you. Thank you. Thank you.